कोबरा सांप ने चिंटू के हाथों को लपेट लिया। इससे पहले कोई कुछ कर पाता, चिंटू ने झट से नीचे झुककर सांप के साथ कुछ ऐसा किया जिसे देखकर सब लोग डर गए। आखिर उसने ऐसा क्या किया, मैं बताऊंगा, पर उसे जानने से पहले अगर आपके सामने इंडिया का झंडा और पाकिस्तान का झंडा हो तो आप कौन सा झंडा उठाएंगे? इंडिया का झंडा उठाने वाले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो इंडिया का झंडा उठाना चाहता है, और पाकिस्तान का झंडा उठाने वाले कमेंट करो। एनीवेज, चिंटू ने उस समय झट से नीचे झुककर सांप के सिर को काट लिया। सांप तो तुरंत मर गया, लेकिन चिंटू जमीन पर गिर गया। उसके माता पिता उसे जल्दी से अस्पताल ले गए, क्योंकि उन्हें डर था कि कहीं उसके अंदर जहर ना चला गया। लेकिन असल में जहर तभी असर करता है जब सांप अपने नुकीले दांतों से शरीर में जहर डाला हो, और क्योंकि चिंटू ने सांप के काटने से पहले ही उसे काट लिया था, इसीलिए उसे बस थोड़ी सी सूजन आई और वह